हाय फ्रेंड्स, ये मेरा पल्सर 180F है। इसका चौथा सर्विस है, लेकिन लॉकडाउन की वजह से मैं जा नहीं पा रहा हूँ, तो सोचे कि यही लोकल में करा लें। तो पहले इसमें इंजन ऑयल जो होता था वो इसका DTS जो कंपनी प्रीफर करती है पल्सर का वो पड़ता था। तो इस समय वो नहीं डालूँगा। इस समय ये मोट्यूल का एक बहुत बढ़िया ब्रांड है जो कि डबल जा रही इस इंजन ऑयल को इसमें डालने, इसको खाली करने के उसके बाद इसको डालेंगे। तो इसको 2-3 दिन तक यूज करूँगा और बताऊँगा मतलब कि इसका कैसा परफॉर्मेंस है और क्या है वाकई में। मैं इसका आपको साउंड सुना देता हूँ कि इस इंजन ऑयल को डालने से पहले इसका साउंड कैसा है, और मैं इसको डालने के बाद भी साउंड चेक करूँगा कि इससे इसके साउंड पर कैसा फ़र्क पड़ा, मतलब कि इंजन से ज़्यादा आवाज़ आ रहा है या ज़्यादा हीटिंग आ रहा है, ओवर हीटिंग हो रहा है, या मतलब कि ठीक ठाक है। तो इसको इंजन ऑयल डालने के पहले मैं आपको इसको साउंड सुना देता हूँ। उसके बाद इंजन